मिट्टी बहुत गंदी। ये देखे व्यूअर्स क्या कर रहा है, बहुत खतरनाक पिजन अंदर रखते हैं यार, कहीं कोई गड़बड़ ना हो जाए यार, कोई और आके इसको मारा है ना पिजन के बच्चों को। ये आपके भाई ने कहा सा बच्चा निकला माशाल्लाह से, ये मुझे कलर बहुत ही पसंद है व्यूअर्स, चेक करें माशाल्लाह से, बहुत ही प्यारा बच्चा ये यार। हमारे घर में भी लगे हुए हैं ऑरेंज कलर के, इसको कहते हैं नौरंगी। माशाल्लाह से बहुत ही मजे की होती है खट्टी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग सब ठीक ठाक होंगे, फिट फार खैरियत से व्यूअर्स। तो आज जुम्मे का मुबारक दिन है यार, तो भी नहा के हुए जुम्मा वगैरह भी पढ़ने जाना, मैंने कहा उससे पहले व्लॉग बना लें। आज का मौसम भी देखें माशाल्लाह से कितना प्यारा लाहौर में यार, ये देखिए बारिश का मौसम बना हुआ है। और ये हमारी खजूर है जो कि बहुत ही प्यारी है माशाल्लाह से, और लंबी भी हो गई है। और बाकी आपको मैं अपना गार्डन वगैरह भी थोड़ा दिखाता हूँ यार, माशाल्लाह चेक करें कितने प्यारे फ्लावर लगे हुए हैं, ठीक है। बाकी हमारे ग्राउंड वगैरह यार, मैंने कहा आपको अपने ज़रा थोड़ा बहुत गार्डन में दिखा दें यार, बर्ड्स आपको दिखाते रहते हैं। तो यार मौसम तो आज बहुत ही प्यारा बन गया यार, जुम्मे का मुबारक दिन है, अल्लाह पाक का बहुत बहुत शुक्रिया यार, आज के दिन इतना प्यारा मौसम बन गया, ठीक है। तो आपको भी दिखाता हूँ यार, हमारे घर में भी लगे हुए हैं ऑरेंज कलर के, इसको कहते हैं नौरंगी। माशाल्लाह से बहुत ही मज़े की होती है खट्टी, ठीक है। तो अभी चलते हैं बजिस के पास पेट हाउस में, और अपने सील थाई को भी देखते हैं। तो आपको लेके चलता हूँ पीछे, चलो चलते हैं यार। तो गाइस यार आपका भाई एक और ये केज लाया है, तो इंशाल्लाह इसके अंदर कोई चीज़ रखेंगे यार। तो बाकी यार अंदर चलते हैं, देखो साइड पे ना 3 चिक्स निकले हुए न्यू, और इकट्ठे होकर बैठे हैं अल्लाह और खैर करके देखते हैं क्या मसला है, इतनी जल्दी क्यों नीचे आ गए, ये पूरे बड़े हो गए हैं कि नहीं। क्या देखा व्यूअर्स, ये 3 चिक्स आए हुए नीचे, पता नहीं यार ये वक्त से पहले ही नीचे आ गए, क्या मसला मसाइल इनके साथ, देखते हैं यार क्या होगा इनको। सही है यार, वैसे है तो बड़े, मतलब खा भी लेंगे, इसको इशू वगैरह कोई नहीं है इतना, ठीक है। उड़ गया एक ये दे दिए माशाल्लाह से, सही है यार, हेल्दी रहती है यार, टेंशन वाली बात नहीं है। और एक ये छोटा क्यूट सा बच्चा निकला माशाल्लाह से, ये मुझे कलर बहुत ही पसंद है बस, चेक करे माशाल्लाह से, बहुत ही प्यारा बच्चा ये, ठीक हो गया। तो बाकी माशाल्लाह से हमारे बर्ड्स देखें माशाल्लाह से सब ही बहुत ही प्यारे हैं और हेल्दी और एक्टिव हैं माशाल्लाह से, और फ्रेंडली भी बहुत है। आपसे भाई से तो यार डरते भी नहीं माशाल्लाह, चेक करें। आपको ज्यादा बर्ड्स का शौक नहीं करवाएंगे, आपके यार रोज यार एक ही पोकर खाता रहता है माशाल्लाह से। काफी तादाद में आपके भाई के पास हो गए, तकरीबन ये कोई 60-70 से भी ज्यादा है यार माशाल्लाह से। अब न्यू मटकियां लगा के लेके आएंगे, इनको और लगाएंगे, क्योंकि कोई ऐसे भी पेयर है कि जिनके पेयर लगे हुए हैं, मतलब कि मेल और फीमेल आपस में लगे हुए हैं, लेकिन मसला उनको क्या आ रहा है कि उनकी मटकियां नहीं है, वो अंडे बच्चे नहीं दे सकते। तो इंशाल्लाह अगले व्लॉग में हम इंशाल्लाह इनकी न्यू मटकियां भी लेके आएंगे, ठीक है। तो चलो चलते हैं बाहर और देखते हैं क्या सीन है। तो गाइस आपको भाई यार बाहर आ चुका है यार, आपको दिखाता है यार क्या सूरत हाल है यार। ये आपको मैं दिखाने लगूँ, ये अपने लव बर्ड माशाल्लाह चेक करे, इसका मतलब कि जो फीमेल है अंदर है अपने बच्चों को फिटिंग वगैरह करा रही है, इसके मतलब अभी 3 एग हो रहा है। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि एक बच्चा निकला है, ज्यादा मतलब सारे निकलेंगे इंशाल्लाह। बाकी ये वाला जो पेड़ है यार, इसका आप नाम बताएं यार, क्या रखे, राजा रानी या इस तरह कोई अच्छा सा नेम बताएं, जैसे SW पेट्स वगैरह ना रखा हुआ है। इंशाल्लाह हम सब बर्ड्स लेके आएंगे इंशाल्लाह, आपकी दुआ से आपकी सपोर्ट से इंशाल्लाह। ये काफ़ी बड़ी जगह है यार, इधर बहुत अच्छा पेट हाउस बनेगा, ठीक है। उम्मीद है कि यार बहुत अच्छा पेट हाउस बनेगा यार इधर। तो बाकी देखिए अभी थोड़ी देर पहले तो आपको पता है कि मौसम बहुत अच्छा था, अभी भी हवा चल रही है, चेक कर ले, लेकिन ना धूप निकल आई है। बाकी मौसम बहुत ही प्यारा है लाहौर में यार, ठीक है। तो बाकी बर्ड्स देखने हमारे माशाल्लाह सब हेल्दी एक्टिव हैं। तो अभी हम चल रहे हैं पीछे पेट हाउस में, ये तो सही यार, मतलब कि इंजॉय कर रहे हैं सब बर्ड्स हमारे, बिल्कुल हेल्दी और एक्टिव है, ठीक है। थोड़ा जूम करके लेके करेंगे यार, ठीक है यार, सब ओके हैं यार। तो चलते हैं पेट हाउस। तो गाइस यार पेट हाउस में भी आ गए यार, देखो दाना वगैरह आपका भाई रखे, पिजन्स को दाना पानी करते हैं यार। तो चलो चलते हैं, टूटते हैं भाई, वो 2 चिक्स निकले हैं भाई यार, अंदर बैठते हैं तो चलो, ठीक है। तो उससे पहले आज इसके काम चेक करें ब्लैकी की। ब्लैकी बहुत ही चलाक है यार, मुझे लगता है इसने ना किसी ने यहाँ से भाग जाना यार, ये बहुत ही चलाक है। जब भी है ना ऊपर इसकी नजरें होती हैं कि यार ओपन है ना कि मैं यहाँ से भाग जाऊँ, लेकिन यार नहीं, ऐसा तो नहीं ना होता। तो बाकी माशाल्लाह से हमारे बर्ड्स हैं माशाल्लाह से बहुत ही प्यारे हैं माशाल्लाह से, आप चेक करें। बाकी यार मैं चेक कर रहा था कि ये जो है हमारा जो किंग पिजन है, ये 3 सील्स के एग जो है कितना संभाल रहा है कि नहीं यार, चेक करता है आपको भाई यार,
खुदा में चक्की काटी बहुत गंदी। ये देखे व्यूअर्स क्या कर रहा है, बहुत खतरनाक पिजन है यार ये तो। यार बीच कॉल आ गई थी घर वालों की यार, आपको जैसा कि हमने देखा कि बहुत ही खतरनाक है। चेक करें, इतनी अच्छी तरह केयर करेगा यार एक्स की, मैंने सोचा भी नहीं था किंग पिजन माशाल्लाह से। बस कर दे यार बस। बाकी ये माशाल्लाह चेक करें कि भी बहुत क्यूट सा बच्चा है, इसका नाम चॉकलेटी रखा है। चॉकलेटी चॉकलेटी क्यूट हो कैसे हो। बाकी ये माशाल्लाह से हमारी बहुत ही प्यारी फीमेल जो अपने बच्चों के पास बैठी हुई है उनको फीडिंग वगैरह कराने के लिए। माशाल्लाह से चेक करें 2 चिक्स बहुत ही क्यूट माशाल्लाह से। चेक करें माशाल्लाह, लाजमी बोल दीजिएगा व्यूअर्स। और बाकी ये जो 2 ब्लैकी के बच्चे हैं इसको उठा के अंदर रखते हैं यार, कहीं कोई गड़बड़ ना हो जाए यार, कोई और आके इसको मारा ही ना पिजन के बच्चों को। ये आपके भाई ने उठा के अंदर रख दिए माशाल्लाह। चेक करें कैसे पसंद है ना। ये देखें ना इसके सर के ऊपर एक क्रस्ट बना हुआ जैसा तोता के सर के ऊपर बोधी नहीं होती माशाल्लाह से। बहुत ही प्यारे बच्चे हैं ये, ठीक हो गया। बाकी हमारी लकी रानी चेक करें माशाल्लाह से कितनी प्यारी है माशाल्लाह से माशाल्लाह। ओ सॉरी यार, रानी नहीं राजा ये, सॉरी। बाकी इसका एक बच्चा है माशाल्लाह से, सेम उसी की तरह से है, ठीक है। और बाकी माशाल्लाह से हमारे सब पिजन हेल्दी और एक्टिव है, ठीक है। और ये हमारा कॉकटेल है माशाल्लाह से। एक ये केज खाली है यार, इसके अंदर कुछ रखेंगे इंशाल्लाह। और बाकी एक ये बहुत बड़ा सा केज है, इसके अंदर इंशाल्लाह कोई सील चिक्स या कोई देसी मतलब चिक्स या कोई बफ के बच्चे कोई अच्छी फैंसी चीज लाएंगे यार। इस आपके लिए बिग सरप्राइज होगा, ठीक है। बस आप लाइक और सब्सक्राइब और सपोर्ट करें अपने भाई को बस यार, ठीक है। तो अभी इनको आपको भाई दाना पानी डाल रहा, देखें कैसे आते सब दाना पानी खाने। तो गाइस यार आपको भाई इंटैक्ट वगैरह डालने लगे, देखिए इधर देखिए कैमरा मारो यार मेरे छोटे भाई, देखो माशाल्लाह सब आ गए खाने को माशाल्लाह से। भी सब बाजी देखिए माशाल्लाह कितना प्यारा व्यू है। ये भी यार बहुत ही फ्रेंडली है, मतलब जैसे कि बजीज नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह से, बहुत ही अच्छे हैं। देखिए लक्की रानी भी आ गया, लक्की राजा भी आ गया, सारे राजे रानी आ गए खाने पीने के लिए। देखिए माशाल्लाह से कितना प्यारा व्यू है व्यूअर्स माशाल्लाह से। आपने लाइक और सब्सक्राइब करना है ताकि आपका भाई आपको इसी तरह से अच्छे अच्छे बर्ड्स ला के दे। तो इंशाल्लाह आपकी सपोर्ट से इंशाल्लाह यहाँ पे बहुत बड़ा मिनी जू बन जाएगा यार, यहाँ पे जू ही बना देना। माशाल्लाह हमारी छत बहुत ही बढ़िया 2 मंजिल की छत है, तो इंशाल्लाह बहुत कुछ ऊपर छत पे आ जाएंगे इंशाल्लाह। आपको अपने घर की छत भी दिखाऊंगा, ठीक है। चलो यार इनको खाने देते हैं, तो मिलते हैं यार, बिरयानी करते हैं व्लॉग की। तो फाइनली गाइस आपने देखा ना हमारे व्हाइट किंग पिजन माशाल्लाह से कितने अच्छी तरह से सील के अंडे संभाल रहा है। मुझे लगता है इस तरह कोई सील मुर्गी ने अपने अंडे संभालती, उसने यहाँ पे इतनी बाइट काटी यार, बहुत ही माशाल्लाह प्यारा लगा और अच्छा लगा सीन देख के कि अगर हमारी कोई मुर्गी कुड़क नहीं हो रही तो हम उसके एग्स किसी पिजन के नीचे भी रख सकते हैं। ये बहुत ही हमारा अच्छा एक्सपीरियंस है। तो अगर बच्चे निकलेंगे तो वो तो फिर और ही माशाल्लाह से अल्लाह करे कि अल्लाह बरकत डाल दे, अल्लाह की रहमत हो जाए हमारे ऊपर, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। आज की वीडियो थोड़ी डिफरेंट थी, आपको अपना गार्डन दिखाया, ठीक है, और बर्ड्स भी दिखाए आपको, और बिजनेस के मतलब जो टेक्निक लगाई है वो भी दिखाई, और बेबीज दिखाए चिकन्स के। तो उम्मीद है कि आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर अच्छी लगी हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा यार। आपसे रिक्वेस्ट है यार, मिनी जू बड़ा बनाना है, आप सपोर्ट करें और देखें हमारे चैनल को और लाइक और सब्सक्राइब ठोक दीजिएगा। तो अल्लाह हाफिज़।